गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज कितने सारे मकान है यहाँ, सब कितने, यहाँ सिर्फ कितने, यहाँ 3 है, 1 2, अरे उसके पीछे वहाँ उधर पीछे घर है, 3 ही गाँव है बस। देखो गाइस, वो जा रही सड़क और इधर नदी है, कोई नदी भी जा रही है इधर, ऐसे इधर से जो उधर से कहीं से नदी आ रही है। स्माइल स्माइल, दांत दिखा, दांत दिखा, वहीं दांत दिखा, दांत दिखा। दांत तो बहुत बड़े बड़े हैं, सिखाओ। कैसे देखो, जो लस्सी बनाई थी ना, उसको टांग दिया ऐसे, लस्सी टांग दी, चल लस्सी अलग निकल गई, लस्सी तो अलग निकल गई, पानी निकल रहा है ना। अबे लस्सी तो अलग निकल गई। अच्छा, मक्खन निकाला और इसमें लस्सी है, लस्सी इसमें जा रही है, पानी निकल रहा है। ये बनेगी क्या, दही बनेगी, ये दही बनेगी गाइस। देखो पेट सा लग रहा है किसी का। हाँ तो इसलिए डालते हैं ना, ताकि वो ना हो। देखो गाइस, नई नई चीज देखने को मिल रही है। तो गाइस, खाना खाने का टाइम हो गया है, खाना खाने जा रहे हैं। टाइम क्या होगा, 2:30 बज रहा है। टाइम क्या बनाया ताई? दाल चावल बनाया ताई ने, 2 ताई आ गई कड़ी लेके आ गई। गाइस, दिन का लंच, सैलेड में ऑनियन। टाइम 2:30 बज रहे, सही में 2:30 बज रहे, सही में 2:30 बज रहे। दाल चावल खाते चलेंगे। चलो गाइस, टाइम नहीं बताना, टाइम 2:30 बज रहा है। ये भी आ गई गाइस, खाना जा रहे हैं। खेत में जा रहा हूँ गाइस, आज आपको खेत दिखाऊंगा अपना। खेत में जा रहे हैं, सामने वो देखो, वहाँ जाएंगे कहीं वहीं सामने, वहाँ पे खेत है, खेत में जाएंगे। लाइन लगा के जा रहे हैं सारे। ये रास्ता कब बनेगा भाई, ये वाला गाइस नया रास्ता बन रहा, यहाँ से बाइक भी आ जाएगी। अगर वो रास्ता वहाँ मैच हो रहा, मैं तो बाइक यहीं ले आता, चढ़ जाती ऊपर आराम से बाइक। ये छोड़ जाएगी बजूला तक आपको, ये सॉफ्ट खिला देना उसको। चलो गाइस, चलते हैं। यहाँ बोला हाथ देख रहा है, छोटे जाके वीडियो। तो गाइस, बाइक हमारी वो खड़ी वहाँ पे, पैदल जा रहे हैं हम। लक्की, विज्जू, वो आगे पिंकी, फिर भानु का बॉयफ्रेंड जा रहा है आगे, वो झोला लेके। ये देखो गाइस, यहाँ पे ना ऐसे इकट्ठा करके रखी हुई घास, सूखी घास है सारी, जिसको जरूरत होती है वो खरीदता है, जिसकी है ना विजू? सही कह रहा हूँ विजू मैं? विजू शर्मा रहा है दुल्हन की तरह। चलो गाइस, खेल चल के मिलते हैं आपसे। सूरज तो गया, वैसे अंदर वो कट लिए, यहाँ को जा रहे हैं। यहाँ पे कुछ वो तो बेटा, इसमें इतना ही बड़ा हमारा खेत है, यहाँ घर बना लो। ओह माय गॉड, 6 लगेगा, 6 सुन रहे हो गाइस? देखो गाइस, जो ऊपर से नदी दिखा रहा था ना मैं, ये नदी है। तो आजकल नहीं उधर है नदी, तो यार थोड़ी मैं सोच रहा था सूखी पड़ी। ये देखो गाइस, नदी है, सीजन टाइम में बहुत तगड़ी आती है, मानसून पे। ये घड़ी कह रहा हूँ, नदी, सॉरी गाइस, नदी। कहाँ ले जा रहे हैं यार ये? इससे बड़े नैनीताल जाते घूमते यार। ओ भैया, हाँ वहाँ बनाना ब्लॉग। कहाँ? इस भानु की गाड़ी खराब हो गई, तो टायर ही उतार के दिया अपना। अबे इसको पहन के कूद जा नदी में।
ये देखो गाइस, सीन देखो गाइस, ऊपर पहाड़ देखो गाइस, बीच बीच में ना हल्के हल्के वो हरे हरे हो रहे कुछ पेड़ से, पौधे वौधे से हो रहे, मस्त लग रहे हैं। हमारा घर उधर है, उस वाले पहाड़ के इस तरफ है, इसके बीच में पहाड़ घर है हमारा। ये देखो वो रोड जो है ना, हमारे घर से रोड दिखाती है, ऊपर रोड है। ताऊ ने भी इधर ही आना है कहीं, उधर सामने ताई है घास काट रही है, हम इधर आ गए। और बहुत ही मज़ा आ रहा है, एकदम धूप चली गई है, थोड़ी थोड़ी ठंडी सी लगने लगी है। और ताई ने कितनी सारी घास काट ली है। गाइस देखो ये हमारे डॉक्टर साहब हैं, इन्होंने नई दवाई बताई है। क्या रही है, ये वाले पेड़ पे ये खांसी को ठीक करने की दवाई है। कौन सा पेड़ है ये? हरड़ या अरहड़, पता नहीं क्या भाई, ऐसी कुछ नाम है। हरड़ है। ये देखो बीज ले आई, देखो ये तो बेर सा लग रहा है। ये देखो गाइस, बेर सा हो रहा है ये, चक्के देखते हैं इसको। ये तो वो लग रहा है सब्जी मेरे गरम मसाला में नहीं आती, बड़ी इलायची सी, वो लग रही है, वो लग रही है। तो ऊपर तक था क्या तुम्हारा पूरा? देखो भाई कहाँ कहाँ खेत ले रहे हैं हमारे दादा पूर्वजों ने, कहाँ जहाँ जरूरत नहीं, जहाँ कुछ सब कुछ बन जा रहे थे, वो कुछ नहीं है यहाँ। कहाँ कहाँ जमीन है हमारी, कितने अमीर हैं हम, अमीर लोग हैं। खाली कहते हैं हम गरीब है, पैसा नहीं है। हर साल एक जमीन बेचो अमीर हो जाएंगे, एक साल की अमीरी दूर हो जाएगी। और क्या गाइस देखो पेड़ वाला, ये बांझ है क्या? बांझ हिंदी में बता यार, क्या है बीजू, क्या है? फड़ियाट। अभी हिंदी में पता नहीं क्या है। बांझ तो बोला मैंने, तो दूसरा रूप। अच्छा मतलब बांझ की दूसरी प्रजाति है ये गाइस। और बाकी हमारी नदी बह रही देखो बढ़िया सी, ये देखो नदी बह रही है, एकदम क्रिस्टल क्लियर वाटर है, नीचे रिवर बेड भी दिख रहा है, इतना क्रिस्टल क्लियर वाटर। यहाँ देखो यहाँ फोटो सेशन चल रहा है मैडम का। और तो अच्छा हो थोड़ा ये खूबसूरत नहीं हुई, अच्छा थोड़ी ये खूबसूरत नहीं है तो धरती पे रहती नहीं है। देखो इन्होंने घास सर पर ढाली, देखो ऐसे कितनी मेहनती होती है यहाँ की लड़कियाँ। हाँ ये देखो घास सारी घर लेके जाएगी उसी रास्ते से, बेकार से है। मैं बताओ यार कैसी कैसी बातें कर रहा है यार, कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है। भानु सकल देखो गाइस, ये भी उठा रही है, ये ऐसा काम चोर है, ये काम चोर है, समझना ऐसा काम करती रहती है, भारी भरकम उठाती रहती है। चलो गाइस चलते हैं, ये देखो ऊपर देखो गाइस, घास मैंने उठा लिया। ओए शूट करियो ऐसे हाथ पकड़ रही है, पकड़ भाई, इधर तो कैमरा है, इधर से पकड़ना, दोनों हाथ से पकड़। तो गाइस देखो हमने भी उठा लिया है, हम जा रहे हैं घर। तू उठा है? चलो गाइस हम चलते हैं घर, चलते हैं गाइस। अब नहीं आएंगे गाइस, धोखा उड़ा हमें भी घास दे दी। चलो गाइस सीधा घर में मिलते हैं आपसे। गाइस मैंने छोड़ दिया अपना, खुल गया वो, आखिर में खुल गया वो, मतलब यहीं पे आके खुला। बहुत पहले से पता लग गया था मेरे को, तो पीछे ही पता लग गया था, तो मैं वहाँ से आराम से ले आया। बाकी मैंने ऊपर रख दिया, अभी उठा लगे यहाँ से। देखो वहाँ ढेर लगा पड़ा घास का, देखो वहीं रख रहे हैं सारे। ये देखो गाइस, ये तो इतने लूट किसके आए हैं? क्या करोगे इतनी घास का? वो देखो गाइस चिड़िया है, ग्रुप में घर जा रही है। मैं गया था ना, इस तरफ 3 ही घर है, एक घर ही है, एक हमारे ऊपर है, एक हमारा हो गया, बाकी सामने तो बर्फमार है गाँव के घर भी, घर ही है। तो गाइस ठंड हो गई है, शाम हो गई है। टाइम कितना हो गया? कहाँ गया टाइम हो गया, आई थिंक 5:30-6 बज गए, अंधेरा हो गया, जल्दी ज़्यादा अंधेरा। मैंने देखो आग जलाने की तैयारी कर दिया, देखो लगा दिया। देखो ये चीज़, देखो ये क्या मस्त चीज़ है पहाड़ों में, ये हिमाचल और उत्तराखंड के पहाड़ों में मिलती है। इस चीड़ के पेड़ की है, इसे यहाँ पे छिलुक बोलते हैं, और जगह पता नहीं क्या बोलते हैं, वो आप गूगल कर लेना। ये तो देखो, इससे माचिस लगाऊंगा ना तो ये मतलब बिल्कुल भी कोई वो नहीं, आराम से जल जाएगा।
बहुत आराम से मिल जाएगा, देखना मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो भाई, देखो माची लगाई मैंने, आराम से जल गया एकदम, बड़े प्यार से जल गया। ये देखो भाई, दिखाओ पास से दिखा रहा। ये देखो भाई, इसे यहाँ पे छिलूक बोलते हैं, हिमाचल में पता नहीं इसको क्या बोलते हैं। वैसे तो चीड़ के पेड़ होते हैं, चीड़ को सब जगह ही बोलते हैं, और बाकी और जगह पता नहीं इसको वैसे क्या बोलते हैं। ऐसे चीड़ के पेड़ में से निकलता है, चीड़ के पेड़ की लकड़ी है ये। तो देखो 2 मिनट में आग जल जाएगी, कोई वो नहीं है इसके लिए। अरे कुछ जल गया भाई साहब। अरे आप आ गए भाई साहब, गाड़ी में जा रहा है? गाड़ी में जा रहा है क्या? आप जा रहे हो? गाड़ी जा रहे हैं, चल आओ जा रहे हैं। ये रख दिया मैंने, ये रख दिया, बाकी खराब हो गई। है ना गाइस, जो कितने काम की चीज़ है गाइस। जब हमारा नया दोस्त आया, नए दोस्त को दिखाओ हमारे, ये ऐसा दोस्त है, इसने सब्सक्राइब ही नहीं करा चैनल हमारा। ये अपना फोन ही ला रहा है, फोन लाया फिर नहीं लाया गाइस, देखो फोन फिर दोबारा नहीं लाया। ये तो गाइस हमारी आग जल गई है, बाकी बस अब इसमें हम और लकड़ी लगा देंगे थोड़ा आग जलने के बाद। लाओ भाई हम बंद कर। देखो गाइस आग जल गई है बढ़िया वाली। वेलकम गाइस, वेलकम। आपके लिए हमने पानी गर्म कर दिया, एकदम बढ़िया तराया पानी, वो वाली बाल्टी है पानी, ठीक है। फटाफट फटाफट मुंह धो लो, ये मत पूछना क्या हो रहा है पानी में, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, ठीक है बढ़िया। अब ठंडा, ये भी गर्म कराएंगे भी तो आग नहीं चली। गाइस आग जलाने का हमें तरीका आया नहीं। अनार बन गया, मैंने इसमें अनार क्यों डाला? गाइस ये क्या हो गया, देखो भुचाल आ गया यहाँ पे, ये बीच में खुद टेक दिया। देखो गाइस जल्दी कर रहे, बुझ जाएगा। कौन सी मिर्च? अबे डाल इसमें, काले जा रहे हैं आगे डाल, में डाल दियो बाद में। तुम फोड़ने कौन सा? अरे कल फूटे ही नहीं हो ठंड में, इतना मैं लाया था, पता है मैंने यही रख दिया 2 मिनट को, हम भूल गए रख के, बजे नहीं, पहला बजा इतना मस्त बजा ना, उसके बाद बजे नहीं, आज धूप सुखार के 80 बजे। मैं लाया था पन्नी में, मेरे बड़े रहते हैं, छोटे तो रहते नहीं मेरे पास। ला एक और दे दो, लक्की जल जानी चाहिए सब तो यार। क्या करना है? तो गाइस कैसा लगा? लूट लगा लिया, बना दीजिए लूट घंटा। पागल ताऊ कह रहा है अभी तो नीचे से आया, अभी तो दिखा मेरे को। चलो चलो गाइस, दो आग जला दी। देखो यहाँ भी, यहाँ लक्की जला दी है, यहाँ मैंने जला ली। यहाँ ये सहारा है, यहाँ खाना ना खाओ, आग मिल जाए टाइम पे बहुत। हेलो गाइस, टाइम कितना हो गया? टाइम देख जल्दी बता ब्रो। 7 बज गए, 7:11 हो गए गाइस। और यहाँ देखो क्या तैयारी हो रही है, अंगीठी में रख रखा है गुड़ का पानी बना रहे हैं। और ये देखो यहाँ पे नींबू सान रहे हैं, हमारी मैडम साहब, हीरोइन साहब नींबू सान रही है आज। नींबू कहाँ से आए तो बता दे। नींबू दीदी के ससुराल से। दीदी के ससुराल से आया। सच बताना है, झूठ नहीं बोलना है, ठीक है। गाइस ये हो गया रेडी एकदम बढ़िया। अब इसको बैठ के खाएंगे, बड़े मस्त चटकारे लेंगे। देखो पूरी मंडली बैठ गई, इधर ताई वाई बैठ गई, इधर लक्की भी बैठ गया, इधर मैं भी बैठ गया। ताई तो कह रही है कौन है, पागल हो गया है एकदम, बढ़िया पागल हो गया। लास्ट में लेके जानी। कोई नहीं ताई, कोई नहीं, रख जल्दी। अब खेली करती रहेगी। क्या हो रहे हैं? बनाते टाइम नहीं आया, मेरे हाथ काले हो रहे, मैं नहीं बना रही करके। अब खाने देने के लिए तो हो रहे, मेरे हाथ काले हो रहे हैं। अब तो ले लिया, देखो भानु को ले लिया, आपको ले लिया, ताई को भी ले लिया। तो गाइस अब हम आपको दिखाएंगे कलाकारी। अब आना आ जा रहा है, यहाँ कौन रहेंगे ना पूरा। पक्का कुछ नहीं होगा जलने वाला भाई, अभी तो इसमें सही चलेगा। इसमें
सीधे से यहाँ से होनी वीडियो, इसके अंदर अंदर रहेगा ना यहाँ पे। पानी के नीचे देखो, पानी भी टपक रहा है अभी। मैं बुझ गया था, जल्दी बुझ गया। पाइप दे, पाइप। Disco dancer, I am a disco dancer. Come on up. देखो इसको, देखो दिल्ली में दिखाओगे तुमने इसको। फोटो खत्म नहीं हो रही इसकी। मंजू ने सरप्राइज दे दिया, शर्मा रही है। घर पे लगा था ताला है, घर में लग रहा था गाइस ताला। भाई तो कोई नहीं था, मंजू भी आ रही, मैं सरप्राइज हो गई। आगे मैं खुद देख लो इसको, देख लो इसको, देख लो इसको। कोई नहीं था तो घर पे। मेरी फोटो खींच दो। इसकी क्या पहले पहले देखो तो साफ नहीं आ रही लेकिन यार। चल गया। अबे फोकस करना भाई। कोई नहीं होगा और देना लक्की दाव रहा आज से आ रही है। तो गाइस हम जलाएंगे बम। बंद कर दिखाई हो 3 घंटे आए ये देखिए। ओ माय गॉड, हम टीवी जला दिया। हो जाना बन राती क्या दिन नहीं जाना बोल रहे। हम खोल के जलाएंगे इसे। ना तो नहीं आ रहा। खोल के जलाएंगे, आज खोल के। हाँ वो तो एरिक कौन है? दीपा दी है। बता दे किसे लेके आया साथ में, इसको बता दो। पूछ रही हो, यकीन ही नहीं हो रहा बस। कौन है पूछ में। हेलो और सब ठीक है। गाइस 6 से बम है गाइस, खुद ही ले ले। यकीन हूं फोन करना पहुंच गई हूं। 1 मिनट गाइस। हां हां तो मेरे बोला होने कुछ वाला। नहीं है। एकला भी आ कहीं नहीं जाएगा मेरे को तो। मन्ना पापा फोन कर रहे थे। और सब ठीक है क्या हैं? एल्बम अलमारी खोलो, सुनो अलमारी खोलो के ऊपर ऊपर वाला जो है ना, ऊपर वाले में सबसे तुम्हारे क्या नाम वो रखे हुए हैं यार, तुम्हारे कुर्ते वगैरह रखे हो उसी के नीचे है, सबसे नीचे। गाइस बड़ा टाइम लग रहा है गाइस। ठीक है हाँ ठीक है। ऐसा लग रहा है स्वेटर हो जाएगा। उसमें जो बैलून वाली है उसी के नीचे है, सबसे नीचे। हाँ उसी के उसी वाले ऊपर वाले भानु ले ऊंचाई खाली है। कहाँ आ रही है? पापा हो गाइस अभी हम घर जा रहे हैं, रात के 12 बजे। पागल हो गए हम। क्या जगह तो है नहीं वहाँ, घर देख के तो लग रहा है जगह नहीं है वहाँ पे। है लगती अबे हाथ लगा देते, हाथ ही का मिलेगा। बहुत लंबा है यार, बीच में से शॉर्ट बनाना चाहिए। ठंडी के जितने हाथ भी आ गए। नहके भाई
जाओगे तो लगाता हूँ, नहीं लगाता हूँ वरना बताओ जाएंगे जल्दी।